أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are reading a short story, Dusk by Seki. Today, we will continue this story from page number 148, para number 2. तो आप अपनी टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 148 आप पर आप अपनी किताब को खोलिए तो वहाँ से आज हम इस स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं. ऑन द बेंच बाय हिज साइड सैट एन एल्डरली जेंटलमैन हु सीम्ड टू हैव लॉस्ट इंटरेस्ट इन लाइफ. He looked defeated, but refused to admit. His clothes could scarcely be called shabby, and he belonged unmistakably to that forlorn orchestra. To whose piping no one dances as he rose and vanished slowly into the shadows. His place on the bench was taken almost immediately by a young man, fairly well dressed, but more cheerful of mien than his predecessor, as if to emphasize the fact that the world went badly with him. The newcomer unburdened himself of an anger and very audible expletive as he flung himself into the seat. Yani bench ke upar uski bagal mein ek buzurg sharif aadmi baitha hua tha जो ज़िंदगी में अपनी दिलचस्पी खोया मालूम होता था. वो हारा हुआ लगता था लेकिन इसे मानने को तैयार नहीं था. उसके कपड़ों को मुश्किल से ही मेला कहा जा सकता था और वो साफ तौर पर मौसीकी के आलू में से एक ऐसा आला था जिसके बजने पर कोई नाचना पसंद नहीं करता था. जब वो उठा तो आहिस्ता आहिस्ता परछाऊ में ओझल हो गया, यानी वो गायब हो गया. और तकरीबन उसी वक्त बेंच के ऊपर इसकी जगह एक जवान आदमी ने ले ली जो काफ़ी अच्छे ढंग से कपड़े पहने हुए था लेकिन जो अपने से पहले वहाँ बैठे हुए आदमी की नस्बत ज़्यादा खुश लग रहा था. मानो इस बात पर जोर देने के लिए कि दुनिया में इसके साथ बुरा सलूक कर रही थी. उस आदमी ने गुस्से भरे सुनने जा सके वाले अल्फाज बोलते हुए अपनी बड़ास निकाली जब वो दड़हाम से उस जगह पर आ खड़ा बैठा. यू डोंट सीम इन अ वेरी गुड टेम्पर सैड गुड्सबी judging that he was expected to take due notice of the demonstration. यानी आप बहुत बहुत बढ़िया मिजाज में नहीं लग रहे हैं. यानी गोट्सबे ने उसे कहा, यानी उस जवान से, क्या आप बढ़िया मिजाज में नहीं लग रही थी. ये बांपते हुए कि वो आदमी उससे ये उम्मीद कर रहा था कि वो इसकी हरकतों की तरफ ध्यान दे. द यंग मैन टर्न टू हिम विथ ए लुक ऑफ डिसआर्मिंग फ्रैंकनेस विच पुट हिम इंस्टेंटली ऑन हिज गॉड. यानी वो नौजवान आदमी एक बेबाक कर देने वाली साफ गोई के लहजे में, यानी वो साफ तौर पर उसे यानी बातें कहने लगा कि इसकी तरफ घूमा वो नौजवान, जिससे गुड्स भी फौरन चुकना हो गया.
you wouldn't be in a good temper if you were in the fix I am in, he said. I have done the silliest thing I have ever done in my life. यानी उस नौजवान ने उसको जवाब दिया, यानी गोट्सबे ने उससे पूछा कि आपका मिजाज भी अच्छा नहीं होता अगर आप उस उलझन में फंसे होते हैं। यानी ये वो नौजवान गोट्सबे से कहता है जिसमें फंसा हुआ हूँ मैं। उसने कहा मैंने ऐसी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी का काम किया है जो मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं किया हो। यस सेड गोट्सबे डिस्पेशनेटली। तो गोट्सबे ने यानी रूखे ढंग से उसे कहा अच्छा came up this afternoon meaning to stay at the Pentagonian Hotel in Berkshire Square, continued the young man. When I got there, I found it had been pulled down some weeks ago and a cinema theater run up on the site. The taxi driver recommended me to another hotel some way off and I went there. I just sent a letter to consul and then I went out to buy some soap. I did forgotten to pay back any and I hate using hotel soap. Then I strolled about a bit, had a drink at a bar and looked at the shops. And when I came to turn my steps back to the hotel, I suddenly realized that I didn't remember its name or even what street it was in. There is a nice predicament for a fellow who hasn't any friends or connections in London. Of course, I can wire to my people for the address, but they won't have got my letter till tomorrow. Meantime, I am without any money, came out with about a shilling on me, which went in buying the soap and getting the drink, and here I am wandering about with 2 pence in my pocket and nowhere to go for the night. यानी उस नौजवान आदमी ने गोट्सबे से कहा कि आज तीसरे पहर में यहाँ ब्रेकशायर स्क्वायर यानी मैं पेंटागोनियन होटल में वहाँ पहुँचा तो मैंने देखा कि जब मैं यानी ब्रेकशायर स्क्वायर में पेंटागोनियन होटल पर पहुँचा तो मैंने देखा कि उससे कुछ हफ्ते पहले गिरा दिया गया था और उस जगह एक सिनेमाघर बनकर चल रहा था। टैक्सी ड्राइवर ने वहाँ से कुछ दूरी पर एक दूसरे होटल में जाने की सिफारिश कर दी और मैं वहाँ से चला गया। मैंने सफारत खाने को सिर्फ एक चिट्ठी लिखी और फिर कुछ साबुन खरीदने के लिए बाहर चला गया। मैं अपने सामान में अपना साबुन बांधना भूल गया था और मुझे होटल का साबुन इस्तेमाल करना पसंद नहीं है। इसके साबुन खरीदने के बाद मैंने इधर उधर थोड़ी सी चहलकदमी की, एक शराब खाने में थोड़ी सी शराब नोशी की और दुकानों को देखता हुआ इधर उधर घूमता रहा। और जब मैंने होटल की तरफ अपने कदम वापस घुमाए तो मुझे अचानक एहसास हुआ कि मुझे होटल का नाम याद नहीं रहा था और उस गली का नाम भी जिसमें वो होटल वाका था।
ऐसे आदमी के लिए बड़ी अजीब हालत बन आती है जिसका लंदन शहर में कोई दोस्त या रिश्तेदार न हो। बिला शक पता जानने के लिए इस के लिए मैं अपने लोगों को तार भेज सकता था, लेकिन वो तार उन्हें कल तक नहीं मिलता। और इसी बीच मेरे पास कोई पैसा नहीं रहा है। अपनी जेब में तकरीबन एक शिलिंग लेकर मैं होटल से निकला था, जो साबुन खरीदने में और थोड़ी सी शराब नोशी में खर्च हो गया। और अब मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ अपनी जेब में दो पेनस लिए हुए, और मुझे रात बिताने को कोई जगह नहीं है। तो ये थे वो नौजवान जो गुड्सबे से ये तमाम कहानी अपनी बता रहे थे कि उसके पास वो साबुन वगैरह ख़रीदने के लिए उसके पास एक शिलिंग था जिससे उसने साबुन की टिक्की खरीदी थी। इन्हें वो साबुन की टिक्की क्योंकि घर से वो भूल गया था अपने सामान में बांधने के लिए, क्योंकि वो होटल की साबुन इस्तेमाल नहीं करता। तो साबुन ख़रीदने के लिए जब वो दुकान से उसने साबुन खरीदी, इसके अलावा कुछ शराब वगैरह नोशी की, तो उसके वो पैसे खर्च हो गए। साथ ही जब वो उन गलियों में घूमते हुए उसको होटल का नाम भी वो भूल गया जिसमें वो रहाइश पजीर था। इसके अलावा यानी उसके पास अब पैसे भी ख़त्म हो चुके थे, और अब वो आया है इस बारक में बैठा हुआ, उसको अब रात बिताने के लिए अब जगह नहीं है। तो ये नौजवान गुड्सबे से ये बातें बता रहा है यहाँ पर। There was an eloquent pause after the story had been told. I suppose you think I have spun you rather an impossible yarn, said the young man presently, with a suggestion of resentment in his voice. यानी नौजवान अपनी कहानी सुना देने के बाद वो आदमी थोड़ा खामोश हो गया, ऐसी खामोशी में जो बहुत कुछ बोल रही थी। मैं समझता हूँ आप सोच रहे होंगे मैंने आपको एक नामुमकिन सी कहानी बनाकर सुना दी है, उस नौजवान ने थोड़ी देर बाद कहा एक अफसोस भरे लहजे के साथ। यानी उसने उस गुड्सबे से कहा उस नौजवान ने कि मैंने आपको लगता है कि मैंने आपको ऐसी कहानी सुना दी है अपने बारे में कि जो आपको एक अजीब सी लग रही है। इन्हें उन्होंने नौजवान ने उसको अफसोस भरे लहजे में थोड़ी देर बाद खामोश होने के बाद ये बातें यानी बाद में कही हैं, यानी इससे पहले कि उसने पूरी उसको अपनी कहानी सुना दी। नॉट एट ऑल इम्पॉसिबल, सेड गुड्सबे जुडिशली, आई रिमेंबर डूइंग एग्जैक्टली द सेम थिंग वंस इन ए फॉरिन कैपिटल, एंड ऑन दैट ओकेजन देयर वर टू ऑफ अस विच मेड इट मोर रिमार्केबल। लकीली वी रिमेंबर दैट द होटल वॉज ऑन ए सॉर्ट ऑफ कैनल, एंड वेन वी स्ट्रक द कैनल वी वर एबल टू फाइंड आवर वे बैक टू द होटल। तो गुड्सबे ने उस नौजवान से कहा बिल्कुल नामुमकिन बात नहीं है, बल्कि मुझसे भी ऐसा एक दिन हुआ था। गुड्सबे ने एक अदालती अंदाज में कहा मुझे याद है कि एक बार मैंने भी बिल्कुल ऐसा ही किया था, एक दूसरे मुल्क के दारुल खिलाफी में और यानी कैपिटल सिटी में, और उस वक़्त वहाँ हम दो आदमी थे जिससे बात और भी ज़्यादा अजीब हो गई। खुशकिस्मती से हमें याद था कि होटल एक तरफ की नहर के किनारे पर था, और जब हमें वो नहर जब हमें मिल गई तो हम होटल तक अपना रास्ता वापस ढूंढने के काबिल हो गए। The
Youth brightened at the reminiscence in a foreign city. I wouldn't mind so much, he said. One could go to one's consul and get the requisite help from him. Here in one's own land, one is far more derelict of one gets into a fix unless I can find some decent chap to swallow my story and lend me some money. I see likely to spend the night on the embankment. I am glad anyhow that you don't think the story outrageously improbable. यानी इस पुरानी याद की गई बात के जिक्र को सुनकर वो नौजवान यानी खिल उठा। किसी दूसरे मुल्क में मुझे इतना बुरा महसूस नहीं होता, उसने कहा। आदमी अपने सफारतखाने के पास जा सकता है और वहाँ से लाजमी मदद ले सकता है। यहाँ अपने ही मुल्क में आदमी की ज़्यादा बुरी हालत हो जाती है अगर वो किसी मुश्किल में फंस जाए। जब तक मुझे ऐसा कोई भला आदमी नहीं मिल जाता जो मेरी कहानी पर भरोसा कर ले और मुझे कुछ पैसे उधार दे दे, तो ऐसा मुमकिन है कि मुझे सड़क किनारे ही रात गुजारनी पड़े। फिर भी मुझे खुशी है कि आप ऐसा नहीं मानते कि मेरी कहानी बहुत ही ज़्यादा नाकाबिल यकीन है। He threw a good deal of warmth into the last remark as through perhaps to indicate his hope that Goodsby did not fall far short of the requisite decency. उसने अपनी यानी उस नौजवान ने उसने अपनी आखिरी जुमला काफ़ी जोश में कहा, शायद अपनी इस उम्मीद को जाहिर करने के लिए कि Goodsby में इस मौके के लिहाज से ज़रूरी अच्छाई की कोई कमी नहीं थी। आपको said Goodsby slowly, the weak point of your story is that you cannot produce the soap. तो Goodsby ने उसे कहा कि बेशक या बिलाशुबा, उसने आहिस्ता से उसे बोला Goodsby ने, आपकी कहानी का कमज़ोर जो पॉइंट है या नुक्ता है वो ये है कि आप वो साबुन नहीं दिखा सकती, यानी जो साबुन आपने उस जो जो आपके पास एक शिलिंग क्या यानी का जो पैसा आपके सिक्का था, यानी जिससे आपने ये खरीदी थी टिक्की यानी साबुन जिस पर आपके पैसे खर्च हो गए थे, तो आप वो साबुन मुझे नहीं दिखाई वो कौन सी साबुन आपने खरीद कर लाई थी। द यंग मैन सेट फॉरवर्ड हरीडली फेल्ड रैपिडली इन द पॉकेट्स ऑफ हिज ओवरकोट एंड देन जंपड टू हिज फीट। यानी अब वो नौजवान तेज़ी से बेंच पर आगे को होकर बैठ गया, जेबों को टटोलने लगा और फिर छलांग लगाकर अपने पैरों पर खड़ा हो गया। यानी अब वो जब Goodsby ने उसे कहा कि आपने वो साबुन की टिक्की यानी ये आपका कमज़ोर नुक्ता है या पॉइंट है कि आपने वो साबुन की टिक्की नहीं दिखाई, तो वो नौजवान एकदम यानी तेज़ी से उसने बेंच के आगे यानी आगे की तरफ वो बढ़ गया, तो अपने जेबों को वो टटोलने लगा ओवरकोट जो उसने पहन रखा था, तो फिर उसके बाद उसने आगे की तरफ यानी अपने पैरों पर वो खड़ा हो गया। तो आज बस यहाँ तक ही हम इस स्टोरी को बस यहाँ तक ही हम आज पढ़ते हैं। इसके आगे इंशाल्लाह कल के अलास में इसको कंटिन्यू करेंगे। अब जो इस पेज नंबर 148 और यहाँ पर 149 के जो हमने एक दो यानी छोटे से ये एक दो पैराज पढ़े हैं, तो इन जो पैराज हैं इनमें जो एक्सप्रेशंस
जो आज हमने पढ़ी हैं इनको यहाँ पर रिपीट करते हैं और इनकी मीनिंग्स को दोबारा सुनते हैं। एक्सप्रेशन नंबर वन इज़ जॉस्टलिंग पुश रफली यानी धक्का देना, सटल नॉट लाउड, ब्राइट नोटिसेबल और ओबियस इन एनी वे यानी बहुत मामूली, डिसइल्यूजन टू रिड ऑफ इल्यूजन्स, डिसेप्शन एंड डिल्यूजन्स, ना उम्मीद, डिसइनक्लाइन टू बी अनविलिंग चाहत न होना, साइनिकल बिलीव्ड दैट होप आर ओनली इंटरेस्टेड इन दिमसेल्वस एंड आर नॉट सिंसियर, शबी ड्रेस्ड इन वॉर्न आउट एंड ओल्ड क्लॉथ्स यानी फटे और घिसे कपड़े, ओरिस्ट्रा ए लार्ज ग्रुप ऑफ म्यूजिशियंस हु प्ले मेनी डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स टुगेदर एंड आर लेड बाय ए कंडक्टर ये बजाए जाने वाले मौसीकी के अवजार या आले, मीन ए पर्सनस अप्रेंटिस यानी रंग डंग, एक्सप्लिट ए वायलेंट एक्सक्लेमेशन ऑन और ऑथ यानी नुक्त यानी लफ्ज, फिक्स कन्फ्यूजन तज़ज़ुब, काउंसल एन ऑफिशियल अपॉइंटमेंट बाय ए स्टेट टू लिव इन फॉरेन सिटी एंड प्रोटेक्ट द स्टेट्स सिटीजन्स एंड इंटरेस्ट दियर, सफारत खाना काउंसल, प्रिडिकमेंट ए डिफिकल्ट अनप्लेसेंट मुश्किल हालत, शिलिंग ए फॉर्मर ब्रिटिश क्वाइन यानी बरतानिया की साबका करेंसी, एलोकेंट क्लियर स्ट्रॉन्ग एंड एफेक्टिव इन यूजिंग ऑफ लैंग्वेज यानी जोश भरी। तो ये थी कुछ एक्सप्रेशंस जो आज के इन पैराज से हमने पढ़ी हैं और इनकी मीनिंग्स ये थी जो अभी आपको बता दी है। तो इंशाल्लाह रहमान कल की क्लास में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।